Hi everyone, how are you friends? Today we are going to see a magical ritual to manifest the love in your life, to attract lots of peace in your relationship, to have a healthy relationship with your person. This is very simple and very magical ritual I'm going to tell you. I'm wishing everyone a very happy Karva Chauth today. So during this special auspicious day, I'm going to tell you a two magical technique which is very very simple and easy to do. So let us see this. But before that, if you are new to our channel, don't forget to subscribe, like and share, and don't forget to share your comments in the comment section, your feedbacks, and don't forget to type I'm in a healthy and stable relationship with my person to receive the blessings from the universe. So let us see this magical ritual. So the ritual is very simple and very easy to do. So what you have to do is, you have to take a white color paper and a red color ink pen or a orange color ink pen or pink color ink pen, okay? From these three, red, orange or pink, red color ink pen is very very beneficial, okay? You take the red color ink pen, and as you can see on the screen, you have to draw this grid and write the number inside that. Okay, it is a magical yantra for improving the love in your relationship, for bringing a lots of romance, happiness, a joy, stable in any lots of love in your relationship. Okay, so you have to draw the grid and write this number. After that, you just hold it in your hand, say your name and your partner name, and you have to think that you are in a healthy relationship with your person. You have to feel very happy, okay? And after that, you just keep it under your pillow, okay? That's it. It will do miracles in your life. So this is a very simple and a powerful yantra. So on this auspicious day of Karva Chauth, if you do, anyone can do this, okay? It's very very simple and easy. Anyone can do this. Just try this and you can see a magical result in your relationship. And next important thing is, today as Karva Chauth is there, so during this auspicious day, I'm going to tell you a small tips that will enhance a lots of happiness in your relationship, bring a lots of stability in your relationship. So what you're going to do today, you can offer red color bangles, red color any dress, a sindoor or red color things you can offer. So this you have to do. And next thing is, today in front of Ganesh ji, you have to offer jaggery, okay? Jaggery you have to offer to Ganesh ji, and you have to say Om Gan Ganpati Namaha for 7 times and pray to Lord Ganesha for a healthy happy relationship. And you have to take this jaggery and you can distribute in your house, okay? You have to eat it and you just give it to your person and distribute in your house, your family members. It will bring lots of sweetness, as sweet as jaggery. It will bring the sweetness in your relationship, and it is a very small and a magical tip. It will do miracle. You just do it on today. It will do a lots of miracle in your life. And third important tip is, today wearing red bangles is very important, but along with that, if you wear a magical yellow color bangle along with that, it will bring a lots of strong bond with your person. It's very very magical. You just try this. And wishing everyone a very happy Karva Chauth once again. And don't forget to subscribe, like and share. Thank you so much for watching. Hi everyone, कैसे हैं आप सभी लोग? आज हम लोग देखने जा रहे हैं एक बहुत ही magical ritual, एक tips जो आपकी life में ढेर सारे प्यार को लाएगा. और सभी को करवा चौथ की ढेर सारी शुभकामनाएं. आज के इस प्यारे अवसर पर ऐसे मैजिकल एक रिचुअल एक टिप बताने जा रही हूँ जो कोई भी कर सकते हैं, ठीक है? कोई भी, मतलब जो कि मैरिड हो, अनमैरिड हो, कोई भी कर सकता है और ये जनरल है, ठीक है? और ये जो मैजिकल टेक्निक, अगर आप अनमैरिड है तो आपको लव अट्रैक्ट करेगा, अगर आप मैरिड है तो आपके रिलेशनशिप बहुत ही स्ट्रॉन्ग, बहुत ही लवेबल, बहुत ही अच्छा होएगा, ठीक है?
तो चलिए देखते हैं। मगर इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। कोई डाउट हो तो आप नीचे कमेंट कर पूछ सकते हो, और नीचे कमेंट में मैं और मेरे पार्टनर हम दोनों बहुत ही एक हैप्पी और स्टेबल रिलेशनशिप में है, तो इस तरह आपको नीचे कमेंट करना है ताकि हमें भगवान जी की ब्लेसिंग्स मिले, ठीक है। तो आप देखेंगे हमारा पहला जो कि एक मैजिकल टेक्निक, आपको क्या करना है, एक वाइट कलर पेपर लेना है और रेड कलर इंक पेन या फिर ऑरेंज कलर इंक पेन या फिर पिंक कलर इंक पेन, ये तीन में कोई आप एक लिख सकते हो, बट आपको रेड कलर इंक पेन बहुत ही अच्छी रिजल्ट दिलाएगी, ठीक है। अब आप जो एक यंत्रा देख रहे हो स्क्रीन पर, ये जो है कि इसको बहुत ही पावरफुल यंत्रा है जो लाइफ में लव की सारी इश्यूज़ को सॉल्व कर देती है और ढेर सारा प्यार लाता है। तो इसे आपको ड्रॉ करना है उस वाइट पेपर में, छोटी सी एक स्लिप ले लीजिएगा, उसमें इसको ड्रॉ करना है। ड्रॉ करने के बाद आप इस नंबर को लिखिएगा, लिखने के बाद अपने हाथों में रखते हुए आँखों को बंद करते हुए आपको प्रे करना है। आप जिस भगवान से भी आप मानते हो उन्हें प्रे कीजिएगा, आप बस पूरी शिद्दत से मन से प्रे कीजिएगा। अगर आप लोग किशन जी को प्रे करते हो तो किशन जी को या गणेश जी को या फिर वाहेगुरु जी को या फिर आप प्यारे अल्लाह को या फिर जीसस जी को या लॉर्ड मेरी को, जिससे भी आप प्रे करते हो उनसे बस आप पूरी विश्वास के साथ आप बस इसे हाथ में रखते हुए मेरे लाइफ में ढेर सारा प्यार लाइएगा, जो भी आपको अफर्मेशन चाहिए वो आप बोलेगा। अगर आप लोग मैरिड हो तब आप लोग मेरे और मेरे पर्सन के बीच एक स्टेबल रिलेशनशिप आप मुझे दीजिएगा, तो जो भी आपके विश हो उसे आप प्रे कीजिएगा। अगर आपके पर्सन से आप कमिटमेंट चाहते हो कि मेरे पर्सन मुझे बहुत प्यार करते हैं, वो मुझे कमिटमेंट दे रहे हैं और हम दोनों बहुत खुश एक हेल्थी रिलेशनशिप में हैं, हमारे जो लाइफ में बहुत सारा प्यार है, तो इस तरह आप बोलकर इस चिट को आपके पिलो के नीचे रख देना है। बस इतना ही आपको करना है, ये आपके लाइफ में लव मिराकल्स लाएंगे, ठीक है। तो ये है एक कॉमन बहुत ही एक सिंपल सा एंत्रा जो कोई भी कर सकता है, इसमें कोई भी रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, तो ज़रूर इसको आज के दिन ट्राई कीजिएगा। सेकेंड जो कि इम्पॉर्टेंट टिप्स जो है कि आज मैं आपको बताने जा रही हूँ, जैसे कि करवा चौथ जो है तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट डे है, तो आज के दिन आपको लाल चूड़ी, लाल कलर के कपड़े, सिंदूर, ये सब आपको ऑफ़र करना चाहिए, ठीक है। वो आप आज के दिन करने में आपके रिलेशनशिप बहुत ही अच्छा होएगा। और दूसरी इम्पॉर्टेंट टिप है कि आप गणेश जी के सामने गुड़ जो है गुड़ रख कर आपको ओम गण गणपताय नमः, ओम गण गणपताय नमः, ओम गण गणपताय नमः, इस मंत्र का आप 7 times आप इसको बोलोगे, फिर आप अपने रिलेशनशिप के लिए आप गणेश जी से प्रे कीजिएगा और इस गुड़ को आप आपके पर्सन को आप खाइएगा, आपके पर्सन को दिएगा, अपनी फैमिली में सबको दिएगा। ये फैमिली में रिलेशनशिप में ढेर सारे गुड़ की तरह, जैगरी की तरह मिठास लाती है, ठीक है। तो ज़रूर इसको भी आज के दिन कीजिएगा। और थर्ड इम्पॉर्टेंट टिप जो ये है कि आज तो लाल चूड़ी सब भी पहनते हैं, ठीक है, आज की बहुत ही ख़ास दिन है, करवा चौथ है, जो तो लाल चूड़ी पहनना कंपलसरी है, लेकिन लाल चूड़ी के साथ आप अगर आप पीला चूड़ी भी मिलाकर पहनोगे तो आपके रिलेशनशिप इतने स्ट्रॉन्ग और स्टेबल रहेगा कि आपके ना मतलब कोई बुरी नज़र नहीं लगेगी रिलेशनशिप में। तो ज़रूर ये छोटी छोटी टिप्स बहुत ही मिरेकल वे में, बहुत ही मैजिकल तरीके से मदद करती है, तो आज के दिन ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। सभी को करवा चौथ की ढेर सारी शुभकामनाएं फिर एक बार, और चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। कोई डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। इंस्टाग्राम पे भी हमारे साथ आप लोग जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप हमें वहाँ पर जाकर हमें फॉलो कीजिएगा। एंड थैंक यू।